हेलो दोस्तों, ये जो हम आप लोग को गाड़ियाँ दिखा रहे हैं ये हमारी टाटा सफारी का अल्टरनेटर है, देख सकते हैं। तो दोस्तों हमारी टाटा की हैरियर और सफारी जितनी भी गाड़ियाँ हैं उसमें अल्टरनेटर की बहुत कंप्लेंट है, जो कि अल्टरनेटर ख़राब हो जा रही है। बस एक पुल्ली की वजह से ये पुल्ली ख़राब हो जा रहे हैं। तो दोस्तों जितनी भी हमारी टाटा हैरियर और सफारी गाड़ी है उसमें टाटा मोटर्स की तरफ से ये हमारी पुल्ली अपडेशन में डल रही है। तो आप लोगों के पास अगर टाटा की हैरियर और सफारी गाड़ी है तो हमारे सर्विस सेंटर में जाके इसका पता लगा सकते हैं और अपडेशन में ये पुल्ली डलवा सकते हैं। देख सकते हैं हमने पुराना पुली निकाल दिया अल्टरनेटर की, जो कि नया पुली इसमें फिट कर रहे हैं।